So as today, that is 9th of July, you are attempting your test number 4. I am here with your analysis of some sample questions that I have started doing to make you understand where exactly we go wrong when it comes on to the comprehension of the question and also towards answer writing before I get on to the pre-discussion of the test that you are attempting right now. So agriculture geography. Before I start on, I am very strongly emphasizing and I want all of you to take note of it. आपका जुलाई 2023 का मन से मुझे कुरुक्षेत्र दे देना. Before I get on to the some question sampling to make you understand where we exactly go wrong knowingly unknowingly, ye Kurukshetra is a must read for all of you. I have tried to include everything about agriculture in our test that you attempted last Sunday. Sare dimensions cover karne ki koshish ki hai, even heritage, agricultural heritage sites ko bhi include kiya. Kurukshetra ka jo sustainable agriculture development hai, it is July 2023 magazine. A must read. अगर आप examination लिख रहे हो इस बार तो आप इसमें से कोई सा भी chapter छोड़ोगे नहीं. आप इसको complement कर लो अपने model answer से जो हमने आपको दिया है. आपको हमने climate sustainable agriculture and sustainable intensification पर question दिया. हमने आपको rain fed agriculture dryland farming पर question दिया. हमने आपको millets पर question दिया. I hope you are understanding it. And I have also given you the question which is related to precision agriculture. Dekho, technologies for sustainable agriculture development. Aap compatibility judge karo students. Humne jitna coverage aapko test paper mein diya hai, sara ka sara coverage aapko is Kurukshetra mein mil raha hai. And you are surely going to get, and I repeat, you are surely going to get question on agriculture, smart agriculture, precision agriculture, conservation agriculture, conservation, the dry land farming practices, which is somewhere related to water resource and its management, isko add kar lijiye. Aapke paas kafi elaborate model answer hai. You just take up the reference of this. This is my very sincere advice to all of you. I have been always a very big supporter of Yojana in Kurukshetra. Isko read karke aapko kuch important examples milenge jo definitely aapke liye easy go cases honge to eventually write up your answer. Theek hai, chalo ab kuch sample questions lekar aapko batana cha rahe hain ki actually hame marks kyu milte hain aur kyu nahi milte hain. Ek jo bada hi common sa mistake, I don't know why this has happened, I just quickly go there. I'm going random with my sequence, but I was quite disappointed to see that, and this has been repeated. And dono test paper jo mere samne hai, dono mein ye case hai. Question number 3A was asking me to take up. Examine how agroecological region aur agroclimatic region alag hain. Hamare syllabus mein crop regions hai, agroecological regions hai, agroclimatic regions hai. आप तीनों को सिनोनिमस थोड़ी कंसिडर कर लोगे. दिस इज द क्लासिफिकेशन दैट दिस एस्पिरेंट हैज रिटन इज ऑफ प्लानिंग कमीशन. ये एक प्लानिंग रीजनल यूनिट है और जो आपको लिखने के लिए बताया गया वो सॉइल एंड लैंड सर्वे नागपुर का अटेम्प्ट है विच टॉक्स अबाउट सॉइल एंड क्लाइमेट. तो आप इतना बड़ा ब्लंडर करोगे तो फिर मार्क्स कहां से मिलेंगे. पूरा का पूरा 20 मार्क्स का क्वेश्चन हाथ से गया. You have to take a very strong note of that. अच्छा, इसी के पॉइंट पर अगर हम आपको एक क्वेश्चन जो हमने एक बड़ा इम्पोर्टेंट सा बेसिक क्वेश्चन काफ़ी डिटेल्स में आपको समझाया भी था. क्वेश्चन 2A, फूड सिक्योरिटी डिपेंड्स ऑन वाटर सिक्योरिटी. अच्छा, अब इस क्वेश्चन का आंसर लिखना कैसे चाहिए. अब यहाँ पर बिगनिंग बहुत अच्छी हुई है, फूड इनसिक्योरिटी वेयर वी हैव गॉट द डिफाइंड कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ परसिस्टेंट या क्रोनिक फूड इनसिक्योरिटी जिसको फेमाइन भी बोलते हैं. I have to start my answer with what is food insecurity and then what are the pillars of food security. Ab pillars of food security to char hote hain. Pillars of food security char ho gaye: availability, accessibility, stability and utilization.
तो आपको जब टेस्ट डिस्कशन बता रहे थे तब भी बहुत स्ट्रिक्टली बताया था, यू आर रिक्वायर्ड टू, यू आर सपोज टू टेक इन टू कंसिडरेशन ऑल दी फोर. फूड सिक्योरिटी इज डिपेंडेंट ऑन दीज फोर पिलर्स. वॉटर is ensuring availability and accessibility of food, because water will be determining agriculture. Or food to agriculture se hi aayega. And water is also going to determine the utilization of food. Why? Because water, sanitation, health, that tends to determine the utility of the food. Agar aap is tarah ka domain apne answer mein nahi daloge, to aapko marks nahi milenge. Yahan par smart agriculture bhi aa gaya. यहाँ पर पिलर्स ऑफ फूड सिक्योरिटी भी आ गया, लेकिन हाउ वाटर इज इन्फ्लुएंसिंग इट तो आया ही नहीं. अगर वाटर इज इन्फ्लुएंसिंग इट नहीं आया तो एम आई नॉट गेटिंग दिस आंसर विच इज ओनली टॉकिंग अबाउट फूड सिक्योरिटी. इट इज नॉट आंसरिंग द क्वेश्चन दैट हैज बीन आस्क्ड. और इसमें फिर आप कुछ एग्जाम्पल डाल दें, साहेल का एग्जाम्पल डाल दें, यूक्रेनियन वॉर एंड देयर बाय द चैलेंज दैट हैज बीन कोरिलेटेड विद स्टेबिलिटी ऑफ फूड सप्लाई के बारे में डाल दें, आंसर तो इसी तरह से बनेगा. तो ये बहुत छोटी चीजें हैं जो बहुत मेजर रोल प्ले करती हैं इन हाउ मच यू आर स्कोरिंग. सो मेरे ख्याल से अभी ये थर्ड स्टेप हमने कवर कर लिया है, जिसको कहते हैं फॉर्मली कवर्ड. चेकिंग हो गया, इवैल्यूएशन हो गया, फीडबैक दे दिया, मॉडल आंसर दे दिया, टेस्ट डिस्कशन ले लिया. अब प्लीज कम टू द स्ट्राइड, रिकॉग्नाइज करो क्वेश्चन की डिमांड क्या है, रीड करें, फ्रेम करें, रुकें, फिर लिखना शुरू करें ताकि ये वाली गलती रिपीट नहीं हो. चलिए, नाउ आई वांट टू क्विकली टेक अप द रेफरेंस ऑफ व्हाट यू वर सपोज टू टेक इन योर टेस्ट नंबर 4 इंडस्ट्रियल ज्योग्राफी. जब हम बात करते हैं इंडस्ट्रियल ज्योग्राफी की, मैन्युफैक्चरिंग की, जस्ट लाइक एग्रीकल्चर, मेजर सिलेबस जो हमारा है वो पेपर 2 पर ही है. तो क्वेश्चन बाय डिफॉल्ट हमने इंडियन कंटेक्स्ट में ही ज़्यादा लेने हैं और वैसे ही लिया है. अब इसमें मुझे करना क्या था, डिटेल मॉडल आंसर आप लोग के रजिस्टर्ड मेल आईडी पर पहुंच चुका है, आप उसको ज़रूर देख लेना. एक ओवरव्यू दे रहे हैं, व्हाट इज़ फ्लो थियरी. फ्लो थियरी को हमेशा कॉम्प्लीमेंटारिटी, ट्रांसफरेबिलिटी एंड इंटरवीनिंग अपॉर्चुनिटी के साथ रिलेट किया जाता है. फ्लो थियरी इज़ अ वेरी सिग्निफिकेंट कंस्टिट्यूएंट इन इकोनॉमिक ज्योग्राफी प्रपाउंडेड बाई उल्मान. It is related to transport geography, to be very precise. But because manufacturing correlates to it and trade correlates to it, so I do find on a sort of a compatibility that can be justified with both of them. So, आपको क्या notice करना है? आपको notice करना है that we are taking up the domain of flow theory with all the constituents है. तीनों constituents के बारे में लिखें. Simple लिखा है, what is flow theory? और उसका जस्टिफाई कर दो कि इसकी यूटिलिटी जो है वो ट्रांसपोर्ट ज्योग्राफी या मोबिलिटी के साथ एसोसिएटेड है. अलोंग विद इट, इट इज आल्सो रिलेटेड टू व्हाट वी रेफर एज और व्हाट वी कंसिडर एज मैन्युफैक्चरिंग सपोर्ट. व्हाट आर द एनवायरमेंटल इफेक्ट ऑफ ऑयल एंड नेचुरल गैस. एनवायरमेंटल इफेक्ट पूछा है, ऑयल और नेचुरल गैस की डिपेंडेंसी के बारे में बात करो. उसके बाद आपको इफेक्ट्स को कैटेगरीज में डिवाइड करके लिखना चाहिए. Environmental effect of oil and natural gas in terms of their extraction procedure, in terms of their processing and transportation, in terms of their utilization. क्योंकि तीनों ही केस में जो environmental challenges हैं वो important हैं. They are costing a lot to human societies and environment. तो सबके बारे में लिखना चाहिए. खाली burning of fossil fuel and thereby the greenhouse gases emissions मेरे ख्याल से insufficient है. You have to take up the reference of extraction, extraction से related challenges, whether it is the disturbances of the substrates or identification of the soil, water pollution, air pollution. You have to take up the reference of everything. So, exploration, extraction 1 point, transportation 2 point and utilization 3 point. तीनों point के reference पर environmental effect के बारे में लिखना चाहिए. In the continuity, we have taken up explore the consequences of fossil fuel as a primary energy resource in the world. Now, when you are talking about the fossil fuel in comparison to part B, here you are supposed to take up coal also. So, what are the consequences of fossil fuel as a primary energy source? आपको इस answer में coal, natural gas, crude oil तीनों का justification देते हुए यहाँ पर focus करना पड़ेगा the dependency.
आप इसमें कोई एक केस एग्जांपल भी डाल सकते हो, जैसे इंडिया का केस ले लें तो 60% ऑफ द एनर्जी डिपेंडेंसी रिमेन्स ऑन कोल एंड व्हाट आर द एनवायरमेंटल कंसिक्वेंसेस ऑफ ओवर डिपेंडेंसी. तो इट इज रिलेटिंग वेरी क्लियरली टू द ग्रीन हाउस गैसेस एंड द कैस्केडिंग क्लाइमेट चेंज एंड रिलेटेड इफेक्टिविटी. इसके अलावा आपको इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में एक बहुत पॉजिटिव वे फॉरवर्ड देना चाहिए, हाउ कंट्रीज लाइक इंडिया आर वर्किंग टुवर्ड्स दैट एनर्जी मिक्स स्ट्रैटेजी विच एम्स एट समवेयर मिनिमाइजिंग द स्टेटस ऑफ फॉसिल फ्यूल एज अ प्राइमरी सोर्स ऑफ एनर्जी. सो बी और सी को साथ साथ देने का एक ही मकसद है कि आप जस्टिफिकेशन कर पाए कि दोनों का आंसर सेम नहीं है, दोनों का अप्रोच ऑफ आंसर राइटिंग बिल्कुल अलग है. एक्सप्लेन द सिग्निफिकेंस ऑफ ग्रेविटी मॉडल इन स्पेशियल इंटरैक्शन. ग्रेविटी मॉडल इन स्पेशियल इंटरैक्शन का रेफरेंस आप लेंगे बिगिनिंग ऑफ द ग्रेविटी मॉडल विच वॉज क्रेडिटेड टू ज़िफ, देन इट वॉज एनरिच्ड बाई रेले, उसके बाद पीटर कन्वर्स. अट्रैक्टिवनेस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू साइज एंड इनवर्सली टू स्क्वायर ऑफ डिस्टेंस. व्हेन आई टॉक अबाउट स्पेशियल इंटरैक्शन इट हैज टू बी टेकन इन रेफरेंस टू फ्यू थिंग्स. एक नोड एंड पेरिफरी, इकोनॉमिक ज्योग्राफी में नोड एंड पेरिफरी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है. हाउ इट इज कॉज एंड इफेक्ट रिलेशन दैट आई सी बिटवीन द प्रोडक्शन एरिया रॉ मटीरियल बेस प्रोडक्शन एरिया मार्केट. तो आपको बेसिकली फंडामेंटल कंस्टिट्यूएंट्स ऑफ द प्रोडक्शन प्रोसेस को दिमाग में रखते हुए स्पेशियल इंटरैक्शन के बारे में बात करना है विद रेफरेंस टू द ग्रेविटेशनल लॉ, बिकॉज हम ग्रेविटेशनल लॉ के डोमेन पर ही स्पेशियल इंटरैक्शन के बारे में बात करते हैं. ऐसे भी क्वेश्चन ग्रेविटी मॉडल बेस्ड ही है. आउटलाइन द मेरिट्स एंड डीमेरिट्स ऑफ रिसाइकलिंग. वी आर इन द टाइम व्हेन द ग्लोबल कम्युनिटी इज एडवोकेटिंग मोबिलाइजेशन ऑफ साइक्लिक इकोनॉमी. लेट इट बी बियॉन्ड द ट्रिनिटी ऑफ आर रीयूज रिड्यूस एंड रिसाइकल. बट हेयर द क्वेश्चन इज अबाउट रिसाइकलिंग. सो रिसाइकलिंग क्या प्रोसेस है, वेर यू आर ट्राइंग टू कंटेन द वेस्ट जनरेशन. साइक्लिक इकोनॉमी से एक स्टेप प्रिलिमिनरी है. एंड देन यू आर टॉकिंग अबाउट मेरिट्स एंड डीमेरिट्स. तो मेरिट्स में सारे एनवायरमेंटल एंड इकोलॉजिकल डोमेन की वेस्ट जनरेशन नहीं होगा, रॉ मटीरियल की डिपेंडेंसी एंड ओवर एक्सप्लॉयटेशन को आप कंटेन कर पाएंगे, देर विल बी द पॉसिबिलिटी ऑफ जनरेशन ऑफ पैरिटी. एंड वेन इट कम्स ऑन टू द डोमेन ऑफ नेगेटिव, सो कॉस्ट इंटेंसिव एक्टिविटी है, इनिशियल कॉस्ट बहुत हाई होता है रिसाइकलिंग के लिए. एंड वेन आई टेक अप द रेफरेंस ऑफ द क्वालिटी ऑफ द प्रोड्यूस दैट इज ऑल्सो चैलेंजिंग. और एक जो सबसे इंपॉर्टेंट थिंग है जो हम नॉर्मली मिस आउट करते हैं कि अगर वेस्ट इज हैविंग इट्स एनवायरमेंटल चैलेंज, वी आर ऑल्सो हैविंग रिसाइकलिंग हैविंग इट्स एनवायरमेंटल चैलेंज. तो आपको सारे डायमेंशन लिखने चाहिए. डिस्टिंग्विश बिटवीन द कंसेप्ट ऑफ ग्रोथ एंड डेवलपमेंट. बड़ा कॉमनली कहा सुना जाने वाला टॉपिक है. इसका आंसर लिखते समय बस एक चीज का ध्यान रखना, ग्रोथ क्वांटिटेटिव, डेवलपमेंट क्वालिटेटिव, ग्रोथ रिस्ट्रिक्टिव, डेवलपमेंट मोर इलाबोरेट बिकॉज इट टेक्स इनफॉर्मल सेक्टर. ग्रोथ इज अबाउट अ सर्टन टाइम पीरियड, डेवलपमेंट इज कंसिस्टेंट, ग्रोथ इज स्पॉन्टेनियस, डेवलपमेंट इज टू बी इंड्यूस्ड, डेवलपमेंट इज मोर सस्टेनेबल, इंक्लूसिव, डिसेंट्रलाइज, डाइवर्सिफाइड. ये सारी चीजें तो लिखेंगे, हर चीज के साथ एग्जाम्पल जरूर साइट कर देना. जैसे आपने ग्रोथ लिया तो इट्स द इंडिकेटर ऑफ GDP, आपने डेवलपमेंट लिया तो आपने लिया HDI ह्यूमन डेवलपमेंट और द हैप्पीनेस इंडेक्स और एनीथिंग ऑफ दैट सॉर्ट विच इज गिविंग मी द जस्टिफिकेशन दैट आई विल नॉट बी ट्रूली जस्टिफाइंग इकोनॉमिक मोमेंटम फॉर अ कंट्री फॉर अ रीजन फॉर द वर्ल्ड इफ इट इज नॉट इन्वॉल्विंग ऑल द पॉपुलेशन. सो दैट इज हाउ आई डिस्टिंग्विश बिटवीन द टू. अब आया बिल्कुल एकदम हार्ड कोर. अभी तक तो सारे ही क्वेश्चन हम थोड़ा सा ग्लोबल पर्सपेक्टिव के साथ एनकाउंटर करते रहे, अब हम पहुंच गए जरा इंडियन इंडस्ट्रीज के डोमेन में. थोड़ा सा लीक से हटकर क्वेश्चन देने की कोशिश की है. लोकेशनल फैक्टर्स का तो हम सब काफ़ी अच्छी तरह से इक्विप्ड हैं कि अगर मुझसे पूछ लिया जाए टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज का लोकेशनल कैरेक्टरिस्टिक्स तो मेरे ख्याल से हम सब बहुत आराम से लिख लेंगे. इलाबोरेट ऑन इंडियन टेक्सटाइल सेक्टर स्टेटस, ऑल्सो स्पेसिफाई द मेजर डेवलपमेंट प्रोग्राम. क्वेश्चन के दो पार्ट हैं, आंसर भी बिल्कुल दो पार्ट में होने चाहिए. टेक्सटाइल सेक्टर के बारे में बात करिए मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल का रेफरेंस लेकर. लीडिंग प्रोड्यूसर ऑफ कॉटन कॉटन यान,
टेक्सटाइल के कैटेगरीज को जस्टिफाई करिए. आई हैव गॉट द टेक्निकल टेक्सटाइल, मेडिकल टेक्सटाइल, नो से हैंडलूम, आई हैव गॉट द मिल टेक्सटाइल, आई हैव गॉट द डिफरेंट कैटेगरीज ऑफ द मिक्सड फाइबर दैट आर बीन इलेबोरेटेड. वॉट इज द एक्सपोर्ट चैनल्स, वॉट इज द डोमेस्टिक मार्केट परव्यू, क्योंकि स्टेटस पूछा है ना, तो आपको एक एक जो होलसम ओवरव्यू देना चाहिए दैट यू आर टॉकिंग अबाउट एवरीथिंग दैट इज रिलेटेड टू टेक्सटाइल. उसके बाद स्पेसिफाई मेजर डेवलपमेंट प्रोग्राम, सो एडवांस्ड टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन फंड, स्कीम फॉर इंटीग्रेटेड टेक्सटाइल पार्क, प्रधानमंत्री मित्रा, the production linked incentives, PLI, ये सारी चीज़ें इसमें आनी चाहिए. You have to take up the references of the programs that have got the umbrella domain, है ना, umbrella domain में ये सब आ जाएंगी. फिर उसके बाद जब आप कहते हो textile development for जम्मू एंड कश्मीर और नॉर्थ ईस्टर्न रीजन, तो वो तो एरिया स्पेसिफिक हुआ. I think in this particular question, I should focus more on what is a sort of an umbrella domain जिसको आप पूरे textile sector के साथ associate कर सकते हैं. अच्छा, जब भी प्रोग्राम लिखते हो ना ऑप्शनल में, तो एक चीज़ का ध्यान रखेंगे, प्रोग्राम्स के कितना आउटले है, कितने साल के लिए मोबालाइज किया गया है, वो आप एक लाइन में लिख दो, उसमें कोई एतराज़ नहीं है. लेकिन उसका एक फोकल्ड टारगेट क्या है और वो टारगेट क्यों बनाया गया, ये ज़रूर आना चाहिए. मतलब आपके पॉइंट पर ये ज़रूर आना चाहिए दैट हाउ डू यू डिमार्केट, हाउ डू यू आइडेंटिफाई कि टेक्सटाइल सेक्टर का जो मेन हाईलाइटेड प्रोग्राम है उसको क्यों इनिशिएट करा गया, क्या रीज़न था. तो मतलब या तो कोई चैलेंज है या तो कोई अनटैप्ड पोटेंशियल है. जैसे टेक्सटाइल के केस में SITB भी है और PM मित्रा भी है. अब इनके दोनों के साथ होने का क्या मतलब है, हमने टेक्सटाइल को कभी भी एक्सपोर्ट ओरिएंटेड डोमेन में प्रोडक्शन में दिया ही नहीं. तो आउटले पर ज़्यादा फोकस नहीं करके एक एनालिटिकल परव्यू देना कि ये प्रोग्राम क्यों चाहिए, दैट मेक्स मोर क्वालिटी ऑफ आंसर. दैट इज व्हाट आई एम सेइंग. व्हाट आर द सस्टेनेबिलिटी चैलेंजेस फेस्ड बाय सीमेंट इंडस्ट्री. केमिकल इंडस्ट्री है, कोर सेक्टर इंडस्ट्री में जाना जाता है, टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड इंडस्ट्री में माना जाता है इसको. When I take the reference of cement industries and its growth, India has registered a leap-bound development post 1991. एक general introduction दीजिए, 250 words लिखने हैं, I think there is a clear scope. Sector specific भी दे सकते हो, हमने model answer में भी दिया है, how it is predominantly defined with the West and Central India as the production purview. After you are done with it, sustainability challenge पूछ रहा है. तो sustainability challenge में cement के लिए सबसे बड़ा challenge है coal dependency. क्योंकि coal India में जो है वो non-coking coal variety है और coal के साथ बड़ा major environmental challenge associate होता है. दूसरा point जो sustainability का है वो है cement as per CPCB as one of the major polluting industry, और खाली एक pollution नहीं, एक massive health challenge create करता है. तो जैसे ही आपने CPCB का ये डोमेन लेकर सीमेंट इंडस्ट्री की सस्टेनेबिलिटी, हाउ इट कैन सस्टेन इटसेल्फ, बिकॉज इट इज हैविंग द चैलेंज व्हेन इट कम्स ऑन टू द एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी एंड कॉस्ट सस्टेनेबिलिटी, आप अपने आप इलेक्ट्रिफिकेशन, इलेक्ट्रिसिटी एज द सब्स्टिट्यूट ऑफ कोल लिख पाओगे. आप जस्टिफाई करोगे कि कोल, सीमेंट को आप किस तरह से ओरिएंट कर रहे हो टूवर्ड्स मिनिमाइजिंग द एमिशंस, whether it is gaseous, whether it is particulate matter, so as we can somewhere enhance on sustainable growth of cement. Because cement ka ekdam immediate substitute develop karna filhal is more futuristic, not real. Question number 3, part A, economic development and levels of urbanization are positive relation comment. इस तरह के क्वेश्चन को हम कहते हैं ओवरलैपिंग क्वेश्चन, जहाँ पर सेटलमेंट ज्योग्राफी भी आ गया और डेवलपमेंट भी आ गया. अर्बनाइजेशन इज अ प्रोसेस एंड दिस प्रोसेस रिलेट्स इटसेल्फ एसेंशियली टू द इंक्रीज इन द प्रोपोर्शन ऑफ पॉपुलेशन लिविंग इन अर्बन एरिया. अर्बन फंक्शन की अगर हम बात करते हैं तो इट एसेंशियली कोरिलेट्स टू माइनिंग, मैन्युफैक्चरिंग, फैसिलिटेटिव सेक्टर. तो जब आप अर्बनाइजेशन की बात करते हो तब आप ग्रोथ ऑफ सर्विस एंड मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की बात करते हैं. आपके आंसर की शुरुआत ऐसे होनी चाहिए और उसके बाद आपको पिकअप कर लेना चाहिए हाउ देर इज अ पॉजिटिव रिलेशन. तो अगर थोड़ा सा सेटलमेंट ज्योग्राफी से कंटेंट डिराइव करें
तो ऑल द डेवलप्ड इकोनॉमीज आर हैविंग हायर लेवल्स ऑफ अर्बनाइजेशन एंड डेवलपिंग कंट्रीज हैव गॉट लोअर लेवल्स ऑफ अर्बनाइजेशन. इसमें एक्सेप्शंस का डिमार्केशन लेना शुरू करें तो एक एक्सेप्शन आएगा लैटिन अमेरिकन कंट्रीज और एक एक्सेप्शन आप ले सकते हो चाइना. चाइना इज अ वेरी गुड एग्जाम्पल ऑफ लो लेवल्स ऑफ अर्बनाइजेशन बट हाईली इंडस्ट्रियलाइज. एंड लैटिन अमेरिकन कंट्रीज हाई लेवल्स ऑफ अर्बनाइजेशन एंड पुअर इंडस्ट्रियलाइजेशन. बाकी मोर डेवलप्ड मोर इंडस्ट्रियलाइज, ऐसे करके इसको कंबाइन करके लिखेंगे. एक्सप्लेन द क्रोनोलॉजी ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट आउटलाइन बाय कैरोल. कैरोल लिखा हुआ है स्ट्रेट फॉरवर्ड, रॉस्टॉक की तरफ जाना मत. किसी भी इकोनॉमिक डेवलपमेंट के कुछ स्टेजेस डिमार्केटेड होते हैं. कैरोल के ये स्टेजेस हर एक रैशनल या जनरलाइज्ड इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए वैलिडेटेड है. तो यहाँ जो टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन की बात हो रही है, फ्रॉम डोमेस्टिकेशन टू अडेप्टेशन टू मेकनाइजेशन टू ऑटोमेशन, यू हैव टू टेक द रेफरेंसेज ऑफ ईच वन ऑफ देम. क्वालिटी आंसर तब इवॉल्व होता है जब आप इन स्टेजेस को डिफाइन करें और इन स्टेजेस के कुछ एग्जाम्पल साइट करते हुए चले. दैट जैसे हमने पिछले टेस्ट में एक अटेम्प्ट किया था ना एग्रीकल्चरल कर्व, तो ये सोच लो यहाँ पर एक इंडस्ट्रियल कर्व के बारे में आपसे पूछ लिया. दैट यू हैव टू टेक अप द रेफरेंस ऑफ हाउ देयर इज द मोबिलाइजेशन. इसमें आप कैरोल के साथ जिसको हम एसोसिएट करते हैं इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 1, 2.0, 3.0, 4.0 के साथ भी आप रिलेट कर सकते हो. दैट इज हाउ यू कैन यू नो दिस इज माई थिंकिंग, दिस इज माई अप्रोच. इसको कहते हैं ना ब्रेनस्ट्रॉमिंग, आजकल आप लोगों के बीच में बड़ा कॉमन टर्म हो गया है ब्रेनस्ट्रॉमिंग करो. अरे भाई ब्रेनस्ट्रॉमिंग का सीधा मतलब है कि जब क्वेश्चन पढ़ना शुरू करा तो दिमाग में आंसर का फ्रेम बना, नहीं तो बाकी सारी चीज़ें बेकार है. जितने भी हाई फाई एडजेक्टिव्स डेवलप कर लो, जब तक वो पेपर पर नहीं आएगा तब तक उसका कोई फायदा नहीं है. तो ब्रेनस्ट्रॉमिंग सिर्फ यही है कि आप इतने एप्ट हों अपने सारे टॉपिक्स में कि आप क्वेश्चन रीड करते समय इंटर रिलेट कर दें. अभी हमने आपको बोला कैरोल के साथ लिंक कर दो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 1.0, 2.0, 3.0, 4.0. हम में से कितने लोगों ने सोचा कि हम इसको इस तरह से इंटीग्रेट कर सकते हैं. बनेगा ना क्वालिटी आंसर, क्यों नहीं बनेगा. तो यही सारी चीज़ें हमें सोचनी है. और इन टेस्ट में आप बहुत अच्छा माइंड ब्लोइंग परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे हो, दैट इज इमटीरियल. आप लर्न कर रहे हैं कि अगर मुझे इस तरह का कुछ एकदम अनप्रेडिक्टेबल ओपन एंडेड क्वेश्चन मिलता है तो मुझे उसको हैंडल कैसे करना है. प्रिंसिपल्स ऑफ इकोनॉमिक एफिशिएंसी आर बेस्ड ऑन द कांसेप्ट दैट रिसोर्सेज आर स्केर्स. एग्जामिन, ये बेसिकली डिराइव होता है ऑप्टिमम डिस्ट्रीब्यूशन. अगर फिर से आ गया ये सस्टेनेबिलिटी, एफिशिएंसी की बात हो रही है. एक होता है अवेलेबिलिटी, एक होता है यूटिलाइजेशन और एक होता है एफिशिएंट यूटिलाइजेशन. एफिशिएंट यूटिलाइजेशन अगेन इज सिनोनिमस टू नो वेस्टेज, नो वेस्ट क्रिएशन, साइक्लिक फैक्टर. दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन इज आस्किंग यू टू टेक इन टू कंसिडरेशन एकदम क्लियर कट. पहला डाइवर्सिफाइड, दूसरा डिसेंट्रलाइज, तीसरा इंक्लूसिव एंड चौथा सस्टेनेबल डेवलपमेंट पर व्यू. अब बिल्कुल ओपन एंडेड है प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक एफिशिएंसी, तो इकोनॉमिक पूछ रहा है तो आप एक ओपन एंडेड आंसर विद मैन्युफैक्चरिंग सर्विस एग्रीकल्चर किसी के डोमेन में भी लिखो. कोशिश करो कि एक बैलेंस पर व्यू दे. मॉडल आंसर में हमने बिल्कुल ओपन एंडेड इकोनॉमिक डोमेन पर लिखा है डिराइविंग इट फ्रॉम पैरेटो ऑप्टिमैलिटी, जिसको आप डेविड स्मिथ के साथ पढ़ते हो इन वेलफेयर अप्रोच इन ह्यूमन ज्योग्राफी. क्वेश्चन नंबर 4, इन ग्लोबल परस्पेक्टिव एग्जामिन द वेज फॉर रेजिलियंस बिल्डिंग फॉर इक्विटेबल डेवलपमेंट. ग्लोबल परस्पेक्टिव में पूछा है तो ये बेसिकली रेजिलियंस बिल्डिंग पर क्वेश्चन है. तो आपको आंसर की शुरुआत करनी पड़ेगी वल्नरेबिलिटी से, एंड दैट वल्नरेबिलिटी कम्स अप विद डेप्रीवेशन. व्हाट इज द मैग्नीट्यूड ऑफ डेप्रीवेशन दैट आई सी इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड. तो ये आपका कंटेंट आ रहा है जो आपके इकोनॉमिक ज्योग्राफी में सिलेबस लिखा हुआ है, मेजरमेंट ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट. वहां से इफ द इकोनॉमिक डेवलपमेंट इन द ग्लोबल डोमेन वुड हैव बीन यूनिफॉर्म विच इज इम्पॉसिबल बट इफ यू स्पेक्यूलेट देन द रेजिलियंस ऑफ द पॉपुलेशन विल बी हाई एंड व्हेन रेजिलियंस इज हाई ऑटोमेटिकली वल्नरेबिलिटी रिड्यूसेस. वल्नरेबिलिटी किसी भी डायमेंशन में हो सकती है, इकोनॉमिक डायमेंशन में हो सकती है, सोशल डायमेंशन में हो सकती है, नेचुरल डायमेंशन में हो सकती है. तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में आपको फोकस कहाँ करना है, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में आपको फोकस इसेंशियली करना है टुवर्ड्स हाउ देर इज द वल्नरेबिलिटी ऑफ द पॉपुलेशन एंड वॉट आर द वेज वी कैन क्लियरली ट्राई टू मैक्सिमाइज
the approach or maximize the orientation of building up the resilience by enhancing on the carrying capacity or by enhancing on what is called adaptive power cushions to the untoward or extreme events which are there. तो इसमें आपको एग्जाम्पल साइट करने पड़ेंगे. रेजिलियंस क्रिएशन फॉर इक्विटेबल डेवलपमेंट इन द एग्रीकल्चरल प्लानिंग, वाटर रिसोर्स प्लानिंग, डिजीज अबेटमेंट, मैन्युफैक्चरिंग एक्सेट्रा. इवैल्यूएट लोकेशनल मॉडल इन इकोनॉमिक ज्योग्राफी, सिर्फ ये बोलेंगे लीस्ट कॉस्ट लोकेशन पर मत रुकना. लोकेशनल एनालिसिस इन इकोनॉमिक ज्योग्राफी बोल रहा है लीस्ट कॉस्ट वेबर का, वॉन थूनन का कैरीड फॉरवर्ड है. लीस्ट कॉस्ट अप्रोच में हूबर रिशार्ड ऐड होने चाहिए, ऑगस्ट लॉश एस प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन इंक्लूड होना चाहिए एंड स्पेशल मार्जिन्स ऑफ प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ स्मिथ को ऐड करके आपको डेफिनेटली बात करनी चाहिए. इन द कंटेम्प्रेरी टर्म्स ऑल दीज कन्वेंशनल मॉडल्स फॉल शॉर्ट ऑफ द लेवल्स, द स्केल ऑफ इंटरैक्शन एंड द लेवल्स एंड स्केल ऑफ टेक्नोलॉजिकल इनोवेशंस दैट वी आर हैविंग. However, they continue to have their value. ऐसा नहीं है कि we don't have the value. Part C, what are the importance of skill development in rural India? आप बोलोगे rural India को तो agriculture के साथ associate करना चाहिए. हम बोलेंगे ना, MSMEs marks up the major focus towards rural entrepreneurship. We want to create alternative job prospect for the rural dwellers over beyond agriculture. तो वॉट आर द इम्पोर्टेंस ऑफ स्किलिंग? भाई सीजनल जॉब है आपके पास, 65% ऑफ ऑपरेशनल लैंड होल्डिंग जो है वो मार्जिनल है, 20% एडिशनल लैंडलेस लेबरर्स हैं, पॉपुलेशन लोड एग्रीकल्चरल लैंड पर कितना है, देर इज नो पॉइंट टू डिबेट दैट. एग्रीकल्चर अभी भी क्रॉप कल्चर है, डिपेंडेबिलिटी ऑन एग्रीकल्चरल फील्ड इज बिकमिंग चैलेंजिंग. सीजनल एम्प्लॉयमेंट होने से देर इज ऑलवेज द इकोनॉमिक डिस्ट्रेस विच इज देयर इन द रूरल इंडिया. रूरल इंडिया इनकॉर्पोरेट रेंज ऑफ कल्चरल ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस, स्टार्टिंग ऑन फ्रॉम एग्रो प्रोसेसिंग टू हैंडलूम टू हैंडीक्राफ्ट, डिफरेंट अदर टाइप्स ऑफ माइक्रो स्मॉल एंटरप्राइजेस, वेदर इट इज कमिंग ऑन टू द सर्विसेज और इट इज कमिंग ऑन टू द गुड्स. सो स्किलिंग बेसिकली इज अडैप्टिंग, जेनरेटिंग दैट अडैप्टिवनेस. इसमें आप स्फूर्ति का मेंशन ले सकते हो, इसमें आप ग्रामीण कौशल विकास योजना का मेंशन ले सकते हो, इसमें आप एमएसएमईज के प्रोविजन में स्पेसिफिक डोमेन टुवर्ड्स रूरल एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में बात कर सकते हैं. पॉइंट सिर्फ ये है, वी वांट टू क्रिएट आउट द इकोनॉमिक डिपेंडेबल इनकम फॉर द रूरल ड्वेलर्स बियॉन्ड एग्रीकल्चर. अगर ये हो जाएगा तो रूरल अर्बन माइग्रेशन अपने आप ही कंटेन होगा एंड देर विल बी द डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ. सो यू हैव टू क्रिएट इट आउट ऑन दैट पर्सपेक्टिव. राइट नोट ऑन प्रोफाइल ऑफ न्यूक्लियर पावर इन इंडिया. न्यूक्लियर पावर को सिर्फ न्यूक्लियर एनर्जी से रिलेट नहीं करना, इसलिए वाला क्वेश्चन दिया है. व्हेन आई टॉक अबाउट एनर्जी मिक्स इन इंडिया, हम न्यूक्लियर एनर्जी को डेफिनेटली हाईलाइट करते हैं. वी आर हैविंग 22 प्लस न्यूक्लियर पावर प्लांट्स फंक्शनिंग. पर क्या ये इलेक्ट्रिसिटी से ही रिलेट करना है? आंसर इज नो. एक वेन डायग्राम इंक्लूड किया है आपके मॉडल आंसर में. When it comes on to the nuclear power, it is apart from the energy mix strategy that India is following, where nuclear energy definitely makes up a cleaner source of energy. Accidents to koi bhi predict nahi kar sakta. It is much about making maximum use of asset. Yahan par use of nuclear power in the other factors like in health services, medical services, iske baare mein bhi likhna chahiye. Potential of aluminium industries in India. Since the time Niti Aayog has put forward the requirement of making aluminium included into the core sector industries, aluminium kahin na kahin swing kar raha hai as an important type of metallurgical industry. Any case, aluminium, the electricity intensive industry, as a versatile metal, number one, and number two, the metal that is having conductivity and elasticity to it, proves out to be much more diverse in its utilization than एकदम hardcore iron steel. So जो profile बताना है तो एकदम conventional way में लिखो, aluminium sector का growth, कौन कौन से major producer, which are the important dimension of produce that we are having, what are the important challenges, what are we trying to do with that, you have to do that. Clustering tendencies of the manufacturing are evident worldwide. सीधा का सीधा
इंडस्ट्रियल रीजन ऑफ द वर्ल्ड, मेजर माइनर करके लिखना है, 10 मार्कर क्वेश्चन है, ज्यादा स्कोप है नहीं, डेवलप्ड और डेवलपिंग दोनों रीजन को रिप्रेजेंटेशन मिलना चाहिए. एग्जामिन हाउ जियोथर्मल एनर्जी मेक्स अ चैलेंजिंग सोर्स, वॉट इज जियोथर्मल एनर्जी, जस्टिफाई करें, जियोथर्मल ग्रेडियंट के लोकेशन को स्पेसिफाई करें, जियोथर्मल एनर्जी का चैलेंजिंग होने के पीछे जो रीजन है वो कॉस्ट नहीं है, इट इज अपार्ट फ्रॉम कॉस्ट द इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड, इट इज द चैलेंजेस दैट इज रिलेटेड टू द सिक्योरिटी और हजार्ड दैट आर कोरिलेटेड, एब्सेंस ऑफ जियोथर्मल ग्रेडियंट एज अ कमर्शियली एक्सट्रैक्टेबल एसेट इन द ग्लोबल डोमेन, ये सारी चीजों को आप अगर जस्टिफाई करें तो चैलेंजिंग क्यों है वो प्रूव आउट होता है. तो कॉस्ट वाइज चैलेंजिंग है, इट इज चैलेंजिंग बिकॉज ऑफ द इनइक्वालिटी ऑफ इट्स डिस्ट्रीब्यूशन, टेक्नोलॉजी अभी तक भी काफी प्रिमिटिव है, इट इज नॉट हैविंग इट्स अवेलेबिलिटी इन द वर्ल्ड वाइड डोमेन, आई डोंट हैव एवरी लोकेशन वेयर द एक्सट्रैक्टेबल जियोथर्मल ग्रेडियंट इज अवेलेबल, सारी चीजों को कंबाइन करना चाहिए. मैप आइटम्स दिए हैं, ट्राई टू इंक्लूड ऑल नेचुरल एंड ह्यूमन डोमेन. सो शेवरॉय, कछार, पन्ना, रुद्रसागर. पन्ना अगर बायोस्फेरिक रिजर्व है तो डायमंड प्रोड्यूसिंग रीजन भी है, तो दोनों चीजों को जस्टिफाई करना चाहिए. क्वेश्चन 6 पार्ट ए, व्हाई एमएसएमईज आर इंपॉर्टेंट कंस्टिट्यूएंट ऑफ इंडियन इकोनॉमिक प्लानिंग, एमएसएमईज क्या है, एमएसएमईज का न्यू क्लासिफिकेशन एंड कैटेगराइजेशन क्या है, MSMEs के डोमेन के रेफरेंस पे आप किस तरीके से कैटेगरीज ऑफ इन सेक्टर्स, यू नो, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस में हम मेजर शेयर ऑफ इंडियन इकोनॉमी के कंट्रीब्यूशन की बात करते हैं, जब आप इसके बारे में बात करना शुरू करते हो तो ऑटोमेटिकली इट कम्स आउट टू बी कि एज एन एम्प्लॉयर, एज अ डिसेंट्रलाइज डेवलपमेंट, एज यूटिलाइजेशन ऑफ रॉ मटीरियल, एज यूटिलाइजेशन ऑफ ह्यूमन स्किल, MSMEs का इंपॉर्टेंस क्या है, आंसर की शुरुआत वहां से करें और उसके बाद इकोनॉमिक प्लानिंग को एड ऑन करते हुए कौन कौन से इंपॉर्टेंट प्रोविजन हमने लिए हैं, MSME क्लस्टर है, मुद्रा है, यू आर टेकिंग ऑफ दैट इनटू अकाउंट. व्हाई इंडिया रिक्वायर्स PM फॉर्मलाइजेशन ऑफ माइक्रो प्रोसेसिंग एंटरप्राइजेस स्कीम, मेगा फूड पार्क स्कीम से शुरुआत कर दो या एंड में लिख दो, ये माइक्रो फूड प्रोसेसिंग एंटरप्राइजेस की रिक्वायरमेंट क्यों है. मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री हैव बीन अ वेरी प्रोमिनेंट प्लेयर व्हेन इट कम्स ऑन टू द फुलफिलमेंट ऑफ एम्बिशियस टारगेट ऑफ इंडिया ऑफ डबलिंग फार्मर्स इनकम, क्योंकि एक रीजन जिसकी वजह से फार्मर इनकम स्टेबल नहीं होता या डिपेंडेबल नहीं होता वो है पेरिशेबल लॉस, डिस्ट्रेस सेलिंग, एंड दीज आर दी थिंग्स दैट आर रिक्वायर्ड टू बी कंटेन्ड. सो मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज ने प्राइमरी एंड सेकेंडरी प्रोसेसिंग नेटवर्किंग जो शुरू किया, जिसमें मेगा फूड पार्क स्कीम इज एन एक्सेलेंट एग्जाम्पल ऑफ सेकेंडरी प्रोसेसिंग सेंट्रलाइज डोमेन, प्राइमरी प्रोसेसिंग डिसेंट्रलाइज होता है. इसमें माइक्रो फूड प्रोसेसिंग एंटरप्राइजेस का सीधा मतलब है दैट आई एम विलिंग टू डिसेंट्रलाइज इवन द सेकेंडरी प्रोसेसिंग यूनिट्स. इसको ऐसे समझो, क्योंकि जब आप कह रहे हो माइक्रो प्रोसेसिंग एंटरप्राइजेस, आप कोशिश कर रहे हैं कि आप एकदम डिसेंट्रलाइज्ड डोमेन में फूड प्रोसेसिंग को मोबिलाइज करें विद वैल्यू एडिशन रिटेंशन रिटेन बाय फार्मर्स, एंड डिस्ट्रेस सेलिंग का तो नाम खत्म कर दो. एंड दिस इज वेयर यू टेक अप द रेफरेंस ऑफ द ग्रोथ दैट कैन बी अप्लाइड ऑन विद वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट इनिशिएटिव, बैकवर्ड फॉरवर्ड लिंक, सारी चीजों को आप एड ऑन कर सकते हैं. राइट नोट ऑन इनिशिएटिव टेकन बाय गवर्नमेंट टू प्रमोट फार्मास्यूटिकल सेक्टर, फार्मास्यूटिकल पॉलिसी 2017 फार्मास्यूटिकल सेक्टर का स्टेटस स्पेसिफिकली ड्यूरिंग एंड आफ्टर कोविड टाइम्स, फार्मास्यूटिकल सेक्टर में इंडिया का एक डोमिनेंस जो इवॉल्व हुआ है वर्ल्ड में व्हेन इट कम्स ऑन टू द जेनेरिक मेडिसिन, फार्मास्यूटिकल सेक्टर एज ह्यूमन रिसोर्स बेस्ड where we are having an edge over all our competitors in the global domain, and the status which goes up as we are the principal exporter of the bulk drugs and the formulation in the generic category. Aap isse shuruaat kare. Pooch rahe hain kaun kaun se initiatives hain, to jaise aapko bataya 2017 pharmaceutical policy ka domain lekar jan aushadhi yojana ke bare mein baat kar sakte hain. We are taking on the FDI permitted in the automated route for the greenfield investment, price capping by National Pharmaceutical Pricing Authority
और द ब्रांडेड मेडिसिन, यू हैव टू टेक अप द रेफरेंसेस ऑफ ईच प्रोविजन. जब भी हम कहते हैं आपको आंसर में प्रोविजन या पॉलिसी इनिशिएटिव लिखना पड़े, तो जो चीज़ आपके आंसर को मेक और ब्रेक करती है ना, वो करती है कि आप उस पॉलिसी का जजमेंट दे पाएं कि ये पॉलिसी इनिशिएटिव क्यों चाहिए, मतलब क्या चैलेंज है जिसको हमें ओवरकम करना है या क्या प्रॉस्पेक्ट है जिसको हमें फुलफिल करना है, वो चीज़ ज़रूरी है. अदरवाइज 2017 फार्मास्यूटिकल पॉलिसी के फोकस में जितने प्रोविजन हैं, मेरे ख्याल से हम सबको पता है. वॉट आर द इंडियाज फर्टिलाइजर सेक्टर डायनमिक्स एंड आउटलाइन द इम्पॉर्टेंट इनिशिएटिव टेकन बाई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन दिस सेक्टर. फर्टिलाइजर सेक्टर फोर्थ मेजर प्रोड्यूसर, यूरिया, डायमोनियम फॉस्फेट, कंपोजिट फर्टिलाइजर, सबके बारे में बात करो. मोबलाइजेशन और इट्स यूटिलिटी के बारे में बात कर सकते हैं. न्यू फर्टिलाइजर पॉलिसी का रेफरेंस लेना पड़ेगा. माइक्रोन्यूट्रिएंट के बारे में बात करना पड़ेगा. ऑर्गेनिक कार्बन डिफिशेंसी के बारे में बात करना पड़ेगा. नैनो यूरिया इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी प्रोग्राम, मतलब आपको एक होलसम टाइप ऑफ आंसर क्रिएट करना है इन ऑल दीज क्वेश्चन, चाहे वो फर्टिलाइजर है, चाहे वो फार्मास्यूटिकल है, या उससे पहले जो हमने आपसे पूछा टेक्सटाइल सेक्टर या सीमेंट सेक्टर. एक होलसम आंसर चाहिए कि इस सेक्टर का स्टेटस क्या है, इस सेक्टर के स्टेटस का जो चैलेंज है उसको ओवरकम करने के लिए हम क्या कर रहे हैं. हाउ एनर्जी पावर्टी इज अ मेजर ड्रैग टू मैन्युफैक्चरिंग एफिशिएंट. अब बड़ा ओपन एंडेड क्वेश्चन है भाई. अब इसमें आपको एनर्जी पावर्टी का जस्टिफिकेशन देना पड़ेगा. जब भी आप एनर्जी सिक्योरिटी की बात करते हो तो आप चार पिलर्स की बात करते हो, अवेलेबिलिटी, एसेसिबिलिटी, स्टेबिलिटी एंड यूटिलाइजेशन. इंडिया लैक्स इन ऑल फोर. ऐसा नहीं है कि हमारे पास एनर्जी सेक्टर में डेवलपमेंट नहीं है, पर एनर्जी सेक्टर की डेवलपमेंट उस लेवल पर नहीं है जिस लेवल पर हमें चाहिए. एनर्जी पावर्टी इज अबाउट ऑल द फोर कंपोनेंट्स ऑफ एनर्जी सिक्योरिटी दैट इंडिया इज मिसिंग एंड हाउ इट इज अ मेजर ड्रैग टू मैन्युफैक्चरिंग एम्बिशन. आपको ऐसे लिंक करना पड़ेगा कि व्हेन आई टॉक अबाउट इंडस्ट्री 4.0, आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात कर रहे हो, आप रोबोट्स की बात कर रहे हो, आप इंटरनेट ऑफ थिंग्स की बात कर रहे हो, एंड इफ आई एम नॉट हैविंग 24/7 इलेक्ट्रिसिटी सप्लाईज, विल इट बी पॉसिबल. आई एम टेकिंग अप द रेफरेंस ऑफ एनर्जी सिक्योरिटी प्रिसाइजली एज अ सस्टेनेबल डिपेंडेबल लाइंस इन ऑर्डर टू मोबलाइज डिपेंडेबल प्रोडक्शन ऑन द सस्टेनेबल डिसेंट्रलाइज नॉर्म. अगर इलेक्ट्रिसिटी अवेलेबिलिटी या एनर्जी सिक्योरिटी इज ओनली एट द पॉकेट्स ऑफ द कंट्री, तो फिर मैन्युफैक्चरिंग डिसेंट्रलाइज कैसे हो सकता है. तो आपको कुछ एग्जाम्पल्स लेकर अपने पॉइंट को प्रूव करना पड़ेगा. इंडियाज इकोनॉमी होल्ड्स ग्रेट पोटेंशियल. अब मुझे पता है आप लोग बड़े सेफली इस वाले क्वेश्चन को अवॉइड करोगे. हम आपको थोड़ा इजी चॉइस देते हैं, बट आई ऑलवेज इंसिस्ट कि इस तरह के रिस्की क्वेश्चन जो होते हैं ना, ज्यादा मार्क्स फेचिंग होते हैं. इंडियन इकोनॉमी इज होल्ड ग्रेट पोटेंशियल बट देर इज रिस्क ऑफ ट्रांसलेटिंग इट इन टू रियलिटी. अब ग्रेट पोटेंशियल के लिए आपको इंडिया के सारे एवेन्यूज ऑफ पॉजिटिविटी, चाहे वो डेमोग्राफिक डिविडेंड है, चाहे वो रिसोर्स मल्टीप्लीकेशन है, चाहे वो कॉस्ट कॉम्पिटिटिव टेक्नोलॉजिकल पावर हाउस है, चाहे वो एग्रीकल्चरल मोबलाइजेशन, सबके बारे में बात करनी है. पर देर इज अ रिस्क टू ट्रांसलेट इट इन टू रियालिटी. तो पॉपुलेशन है पर डेमोग्राफिक डिविडेंड, एग्रीकल्चर है बट प्रॉब्लम्स इन रिगार्ड्स टू लैंडलेस लेबरर्स एंड मार्जिनल फार्मर्स, रिसोर्सेज हैं बट रीजनल डिस्पैरिटी, अवेलेबिलिटी ऑफ स्किलिंग है बट एब्सेंस ऑफ पैरिटी. मतलब आपको हर सेक्टर का एग्जाम्पल लेते हुए जस्टिफाई करना है कि देर आर मैनियर थिंग्स दैट हैज टू बी मोबलाइज, देर आर सो मैनी एस्पेक्ट्स दैट हैज टू बी टेकन इन टू कंसिडरेशन टू समवेयर जस्टिफाई हाउ इंडिया कैन टेम हर पोटेंशियलिटी टू बी द प्रोमिनेंट इकोनॉमिक पावर इन फ्यूचर बाय मोबलाइजिंग डेमोग्राफिक डिविडेंट. बॉटम लाइन ये है, अगर जॉब सीकर्स को गेनफुल जॉब नहीं मिलेगा तो सबसे बड़ा रिस्क होगा फॉर दिस यूथ कंट्री ऑफ द वर्ल्ड, बिकॉज इंडिया हैज मेड अ वेरी क्लियर ट्रांजिशन from a very young country to a mature country. Examine why demand of steel have climbed steadily over last few years, few decades in India. आप स्टील सेक्टर से शुरुआत करें, स्टील सेक्टर के प्रोडक्ट्स के बारे में बात करें, स्टील सेक्टर के ग्रोथ के बारे में बात करें. न्यू स्टील पॉलिसी 2017 का मेंशन अभी मत करें. स्टील सेक्टर के ग्रोथ की जब आप बात करना शुरू कर रहे हो
तो यूटिलाइजेशन या मार्केट एवेन्यूज के बारे में बात करें, एक फ्लो चार्ट डालकर दिया हमने आपको मॉडल आंसर में, लॉन्ग एंड फ्लैट स्टील प्रोडक्ट, स्टेनलेस स्टील, अलॉय स्टील, कार्बन स्टील विद बोथ लॉन्ग एंड फ्लैट आयरन स्टील प्रोडक्ट, उनकी यूटिलिटी कहाँ कहाँ पर है, और जैसे ही आप यूटिलिटी के बारे में लिख रहे हो एड ऑन करते जाओ कि वो इकोनॉमिक ग्रोथ में कहाँ कहाँ क्या रोल प्ले करते हैं। तो इफ इंडिया इज पुशिंग द इकोनॉमिक मोमेंटम ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर में, हाईवेज में, वाटरवेज में, सिविल एविएशन में, स्पेस टेक्नोलॉजी में, एग्रीकल्चर में, सब अर्बनाइजेशन में, क्या मुझे स्टील की रिक्वायरमेंट नहीं है? स्टील की रिक्वायरमेंट इसलिए ही मल्टीप्लाई हो रही है, एंड दैट इज द रीजन व्हेन आई टेक अप द रेफरेंस ऑफ 300 मिलियन टन्स ऑफ द टारगेट 2017 स्टील पॉलिसी का, डंपिंग रिस्ट्रिक्शन, डोमेस्टिकली मैन्युफैक्चर्ड आयरन स्टील प्रोडक्ट को सबसे हाई प्रायोरिटी फैक्टर में प्रोमिनेंस देना, ये सारी चीज़ें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं कि आप ये सारे पॉइंट्स को जस्टिफाई करके अपने आंसर को लिखें। दिस इज हाउ यू टेक अप योर कंटेंट बिल्डिंग फॉर दिस पर्टिकुलर आंसर। अवेल अ क्रिटिकल व्यू ऑफ मार्केट बेस्ड मैकेनिज्म ऑफ क्लाइमेट चेंज मिटिगेशन इन इंडिया, ये क्वेश्चन आपको सिर्फ ये लिखने के लिए कह रहा है कि PAT जो आपने रेफरेंस लिया है, परफॉर्म एंड ट्रेड, परफॉर्म अचीव एंड ट्रेड, दैट यू आर कंटिन्यूसली मिनिमाइजिंग योर कार्बन एमिशन, यू आर फुलफिलिंग द टारगेट्स दैट आर कोरिलेटेड टू द कार्बन एमिशन रिडक्शन, यू आर एडिंग टू योर कार्बन क्रेडिट, and you are mobilizing the carbon trade somewhere to facilitate liquidation of your attempt towards which you can mobilize your economic growth. तो आप examples ले सकते हैं इसमें, electricity sector का, manufacturing sector का, how it is that in accordance to the Paris Agreement, India INDC is mobilizing on the domestic carbon trading market and how we are mobilizing the participation towards it. Part C was an easier question. What are the benefits and challenges of business houses? Business houses की categories define करो. Business houses के कुछ examples बताओ. Positive factor होता है, generation one by one है. तो of course it is coming up with the leverage of you being born with a silver spoon. But you need to keep on updating with the technological requirements. And what are the adversities that we can take on? Somewhere it is giving us the monopoly and lack of competition, which can reduce on the possibilities of what we can say parity of development. So pros and cons करके लिखना है, कुछ business houses का example देना चाहिए, and I think the best thing to for us to take into reference are the bigger ones. जैसे हमने example दे दिया अदानी का, भारती का, Reliance का, Tata Groups का, they are the examples where they are conglomerates, and these conglomerates have been successfully facilitating liquidity into the Indian economy because borrowing nahi hai, they are coming up with the reference of mobilization of funds to give on a push, employment generation, competitiveness, technological innovation. So pros and cons dono ko likhna chahiye. With model answer I'll be sharing you the detailed discussion video. This is just a synopsis of how you should have attempted it. I hope you are learning the content building with every topic that you are preparing, and it is surely going to give you edge over your all the competitors with geography optional, and also the overlapping general studies if you are taking a sincere note of what I am advising you and reading the model answer. Bye bye from my side.